इसको क्या हुआ? खांसी है। मम्मी ने सुलाने वाली कफ सिरप दी होगी। डाबर हनी टच दिया होता तो ये नहीं होता। पावरफुल हर्ब्स से बनी क्लिनिकली प्रूवन डाबर हनी टस। डाबर हनी टस में हनी के साथ है बनफशा, मुलेठी, तुलसी जैसे कई पावरफुल हर्ब्स जिन पर है हर माँ को भरोसा। डाबर हनी टस करे खांसी में जल्द असर बिन सुलाए।